उर्दू टीचर के सामीन अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे ताक़ीद के हवाले से ताक़ीद के लफजी मानी साफ बात न कहना या गिरह लगाने के हैं इसे नुख् कलाम समझा जाता है कलाम के अजय तरकीबी के जगह से बेजगह होने को ताक़ीद कहते हैं ऐसे कलाम को समझने में दिक्कत पेश आती है ताकीद लफजी भी होती है और मानवी भी, भी। ताक़ीद लफ्जी सिनफ की सूरत पैदा करती है ताकद माना भी यह है कि लफ्ज़ को उसके महल की बजाय किसी दूसरी जगह रखा जाए इससे मानी में तब्दीली वाक़ होती है मसलन अगर कहें कि तुम न जाओ और फिर कहें तुम जाओ ना जाहर है दोनों के मानी में फर्क आ गया है ताक़ीद का नुकस तकद्दुम व ताखिर को मद्द न रखने से पैदा हो जाता है और सुनने और पढ़ने वाले को उलझन में डाल देता है मसलन आँखें तुम्हारी शिकल को करती रही तलाश इस मिसरे में पता नहीं चलता आँखें की आँखें मुतकलम की है या मुखातिब की और तुम्हारी का ताल्लुक आंखों के साथ है या शिकल के साथ